जैसे ही शेर का मैसेज आता है, जंगल में हलचल मच जाती है। बंदर अपनी तैयारी करने लगता है। बंदर थिएटर की रिहर्सल के लिए, जहां वह हर रोज अन्य जानवरों को हंसाता है। हाथी उधार टॉपी और लाठी ढूंढने लगता है। वह जंगल के गॉर्ड के तौर पर काम करता है। और जब कछुआ अपने मैसेज के लिए लेट हो जाता है, हंस हंसी ताल कर मुस्कान का माहौल बनाता है। ये सब मिले जुले अनोखे जानवर जो व्हाट्सएप पर चर्चा करते हैं, जंगल में एक हंसी का माहौल बनाते हैं। इनका जंगल गैंग व्हाट्सएप ग्रुप सचमुच में एक मनोरंजन का केंद्र बन जाता है। जब जानवरों ने बना लिया व्हाट्सएप ग्रुप, यह कहानी हर दर्शक को हंसा हंसा कर लोटपोट कर देगी। तो उत्तेजना मत खोइए और हमारे साथ जुड़िए इस मज़ेदार जर्नी में।